Hello everyone, welcome to my session on Kamala Das and her two prescribed poems for you. The first one is an introduction and the second one is My Grandmother's House. But in the first class, we will talk about Kamala Das as a poet, some of the characteristics of her poetry and the explanation of the poem and introduction. In the second video, we'll talk about My Grandmother's House. Kamala Das is one of the most reputed names in Anglo-Indian poetry, and she is also known as a member of the feminist movement in India, though she never declared herself as a feminist. But anyway, she was born in 1934 in Malabar, Kerala, and she died in 2009 in Pune. But mostly her childhood, she grew up in Calcutta. She was born a Hindu, but she converted into Islam at the age of 65. Initially, her pen name was Madhavi Kutti, but later on, after marriage, her name became Kamala Das, as the title of her husband was Das. Later on, after conversion, she became Kamala Suraiya. She was given the title Suraiya. Anyway, besides poetry, she was also equally prolific in story writing, short story, and novels. And she's also very reputed for her autobiography, My Story. It's a very candid kind of book and very controversial at times. And she was fluent in two languages. She wrote in two languages, English of course and Malayalam. In both these languages she wrote. And she is mostly an autobiographical writer. Wo apne zindagi ke baare mein likhte the. And she wrote in the confessional mode in a candid way, in an open way. She talked everything, even a taboo, what she should not talk in her poems. So she was married while she was 15 or 16, like that. So kind of child marriage. And after that, her life was not all bad of roses. Unke zindagi mein bahut sare musibat aaye. Ek choti si ladki shaadi hone ke baad jo problems aate hain sasural mein jaake, जितने एक्सपेक्टेशन होते हैं उनसे, तो ये सारी चीज़ों का उनकी उनके ऊपर बहुत ही दबाव था. एंड एज अ रिजल्ट शी सफर्ड अ लॉट इनसाइड. एंड एक इतना छोटी उम्र की लड़की शादी के बाद एक पैट्रियार्कल सोसाइटी, जो पुरुषतांत्रिक समाज है, इस समाज व्यवस्था में कितने सारे मुसीबतें होते हैं, उनको कैसे झेलना पड़ता है, इन सारी चीज़ों के बारे में ओपनली उन्होंने अपने पॉइंट्स में लिखा. तो इसलिए उनके पोएम्स और कन्वेंशनल पोएम्स भी बोला जाता है. उनके बारे में हम बताएंगे नेक्स्ट स्लाइड्स में. इन मोस्ट ऑफ हर पोएम्स, यू नो, शी कैंडिडली सेड, शी डिक्लेयर्ड दैट शी ट्राइज टू फाइंड ट्रू लव, नॉट द फिजिकल लव दैट मोस्ट ऑफ द मेल वांट्स. सो शी वॉज इन सर्च ऑफ ट्रू लव एंड इमोशनल फुलफिलमेंट, एंड दिस डिजायर of finding true love is visible in most of her writings. So इस तरह से देखें तो उनकी poems व्यक्तिगत तौर पर लिखा गया था about her own life, but it can also be generalized. It can also be generalized. This is not only her story, her problem that she wrote there. It is the common problem of most of the Indian women, in fact most of the universal women. सम फीचर्स ऑफ हर राइटिंग, जो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स है उनके पोएम्स के, वो है ओरिजिनलिटी, मोस्टली ओरिजिनल, से द लैंग्वेज, से द एक्सप्रेशन, से द इशूज, एज इफ शी वॉज वन ऑफ द फर्स्ट टू बी सो कैंडिड एज ए वूमेन टू टॉक अबाउट वुमेन सेक्सुअलिटी, वुमेन सेंसुअलिटी एंड द रिलेशनशिप विद द सोसाइटी, विद द मैन, विद द फैमिली मेम्बर्स. जिस तरीके से उन्होंने प्रेजेंट किया गया, काफ़ी ओरिजिनल थे वो. And she was very versatile, of course. बहुत सारे poems लिखे, बहुत से novels, stories, क्या नहीं लिखे.
उनके राइटिंग में खास बात थी कि एक नेटिव फ्लेवर थे, उनके लैंग्वेज भी जो भी जो इंग्लिश भी उन्होंने यूज़ किया वो इंडियन इंग्लिश उन्होंने यूज़ किया, और जो भी एग्जांपल्स इमेजेस जो इश्यूज जो प्रॉब्लम्स है सारे मतलब इंडियननेस से नेटिव है, हमारे यहाँ के है। ओपन असर्शन ऑफ फीमेल सेक्सुअलिटी, काफ़ी डेयरिंग वुमेन थे वो, काफ़ी करेजियस थे, एंड शी ओपनली वुमेन जो सेक्सुअलिटी फीमेल सेक्सुअलिटी के बारे में उन्होंने लिखे, एक एक फीमेल सेक्स को किस तरह से अप्रोच करते हैं, किस तरह से देखते हैं, उनका चाहत क्या है, उनके डिज़ायर क्या है, ये सारी चीज़ें उनसे पहले शायद ही किसी ने लिखा है इंडिया में, तो उन्होंने लिखे हैं। एंड उनको क्यों फेमिनिस्ट बोला जाता है, क्योंकि जो जेंडर बायस है पैट्रियार्कल सोसाइटी, इंडिया इज अ पैट्रियार्कल सोसाइटी, वी ऑल नो दैट, सो जेंडर बायस इज ऑल अराउंड विजिबल। लड़कियों को वुमेन को किस तरह से टारगेट किया जाता है, किस तरह से उनको फिक्स्ड रोल दिया जाता है, उनके लाइफ को लिमिट कर दिया जाता है, दे आर नॉट गिवन एनी काइंड ऑफ फ्रीडम, मेंटल फ्रीडम और सोशल फ्रीडम। सो ये जो बायस है, वेयरएज ऑन द अदर हैंड पुरुष का कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो अपने अपने तरीके से जी सकता है अपना लाइफ, ही कैन लीड द वे ही वांट्स। सो ये जो बायस है फाइंडिंग प्रॉब्लम विद द वुमेन इफ ही वांट्स टू डू हर विश, वो अपने अपने तरीके से जीने अगर लगता है तो सोसाइटी हैज़ अ प्रॉब्लम विथ हर। सो इस तरह का वायरस मेल के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो इस तरह का जो बायस है, जेंडर बायस है, इसके खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई है। तो इस नज़रिया से उनके सारे पोएम्स जो है हम बोल सकते हैं एक तरह का रेबल है, विद्रोह है अगेंस्ट द पैट्रियार्कल माइंडसेट। तो वुमेन सेंसिबिलिटी काफ़ी है उनके पोएम्स में, एक वुमेन का नज़रिया से, यू नो, फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ ए वुमेन, व्हाट ए वुमेन वांट्स, व्हाट आर द प्रॉब्लम्स ऑफ ए वुमेन, व्हाट काइंड ऑफ लैंग्वेज ए वुमेन यूजेस, सो दैट दिस काइंड ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स वी फाइंड देयर। उनके पोएम्स को कन्फेशनल पोएम बोला जाता है, दिस पोएम इनफैक्ट एन इंट्रोडक्शन इज अ कन्फेशनल पोएम, एंड दिस पॉइंट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जाम। So in the exam it may come describe her poems as a confessional poem. So confessional poem थे क्या? Yeah, this is a subgenre of writing poetry, a kind of poetry, एक तरह का poem था जो लिखा गया था अमेरिका में, ये movement आया था post war scenario में, world wars के बाद ये आए थे जो writers इनको लाए थे, उनके कुछ नाम हमने नीचे लिखे आप देख लो, रॉबर्ट लॉवेल, सिल्विया प्लेथ, एनी सेक्सटन, रुथ्ट के, ये सारे मतलब मेन राइटर्स थे। दिस कन्फेशनल मोड पोएट्स, ये लोग क्या करते हैं, वो अपने जो जिंदगी के खुद के एक्सपीरियंस है, रियलिस्टिक एक्सपीरियंस, द रियल एक्सपीरियंस ऑफ द लाइफ, दे जस्ट प्रेजेंट इन देयर राइटिंग, एंड जो अगली एक्सपीरियंसेस है उनकी जिंदगी में, जो दुखदायक एक्सपीरियंसेस है, जो डिप्राइवेशन है, या तो मेंटल ट्रॉमा जो उन्होंने फेस किया, सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन जो उनके साथ किया गया, रिलेशनशिप में धोखाधड़ी या इम्पोजिशन सप्रेशन जो भी किया गया, सोसाइटी में जो भी टेबूस थे उनको भी उन्होंने प्रेजेंट कर बोल देते थे उनके राइटिंग में, कैंडिडली ओपनली बोल देते बिना डरे। सो दे आर वेरी डेयरिंग काइंड ऑफ राइटर्स, दे कैन से एनीथिंग about their sexual life, personal relationships, personal crises, their exploitation, everything. Very realistic, very bold and frank. उनके expression का भी frank है, कभी आप पढ़ो तो ऐसा लगता है कि मतलब आँख बंद हो जाता है, कान बंद हो जाता है, ऐसा लगता है कि traditional नज़रिया से आप देखो तो उनको, तो very bold and frankly वो लोग बोल देते हैं। So she is also one of the most prominent confessional poet of India. She wrote all whatever she faced as a woman in her life. एक वुमेन की ज़िंदगी में बचपन से शुरू होकर आगे तक क्या क्या मुसीबतें ढाना पड़ता है एक पैट्रियार्कल सोसाइटी में, किस तरह से इसको एक्सप्लॉयट किया जाता है, बर्डन्स के नीचे दबाया जाता है, उनके जो अस्तित्व तो है, उनका जो खुद का आइडेंटिटी है, ये सारी चीज़ें उन्होंने फेस किया था। कमला दास ने वो सारी चीज़ें वेरी ब्यूटिफुली शी हैज़ एक्सप्रेस्ड इन हर पोएम एंड इन दिस पोएम पर्टिकुलरली। Most of the themes of her writing is women-related issues are most common themes. The plight of women, the journey of a woman in a patriarchal society like India, very difficult. So she says about that.
female sexuality and sensuality, love, of course, the love a woman, you know, love a woman, what kind of love a woman wants, but what she gets in her life, all cruelty in the life, in the name of love, all exploitation. So this kind of theme is very common in her writing. She talks about the betrayal from the personal relations or from the society. And she talks about the mental anguish a woman undergoes. Ek ladki bol bhi nahi sakta ki aisa aisa hadsa ho raha hai apne saath, sexual ho, social ho, jo bhi ho, lekin wo andar hi andar ghutte rehte hain, ghutke marte rehte hain. So that mental anguish has been expressed in her writing. So her poems, in a way, it's a protest against the patriarchal structure, no doubt. She seeks freedom. Wo apne liye freedom dhoond raha hai. Ek अपने लिए और सिंबॉलिकली देखा जाए तो हर एक लड़की के लिए, इंडियन लड़की या यूनिवर्सल लड़की के लिए, सच में फ्रीडम क्या होता है, दैट फ्रीडम दे आर सर्चिंग फॉर रियल लव एंड प्रोटेक्शन. नाउ कमिंग बैक टू दिस पोएम एंड इंट्रोडक्शन, दिस पोएम वॉज रिटन इन 1965. इट वॉज पब्लिश्ड फॉर द फर्स्ट टाइम एंड द कलेक्शन वॉज समर इन कलकत्ता. This poem is mostly written in autobiographical vein. उनके खुद के ज़िंदगी के जो एक्सपीरियंस है उनको मिला कि उन्होंने लिखा है, तो मोस्टली ऑटोबायोग्राफिकल है. और जो घराना उन्होंने यूज़ किया, द जनर उन्होंने यूज़ किया, दैट इज़ कन्फेशनल मूड. आई वांट टू टॉक टू यू एंड हियर शी टॉक्स अबाउट द प्लाइट ऑफ इंडियन वुमन, हाउ शी स्ट्रगल्स एन इंडियन वुमन. एक इंडियन लड़की जो है कितना स्ट्रगल करना पड़ता है इस पैट्रियार्कल सोसाइटी में, एंड अल्टीमेटली जाके फ्रीडम मिलता है कि नहीं एक लड़की को, कितना मुश्किल है फ्रीडम मिलना उनको. एंड शी ऑल्सो टॉक्स अबाउट स्टीरियोटाइपिंग. स्टीरियोटाइपिंग मतलब पेट्रियार्कल सोसाइटी में वुमेन के लिए कुछ रोल फिक्स्ड होते हैं कि आप ऐसा ही बनना है, इसके बाहर मत निकालना. आप लड़की हो, लड़की बन के रहो. लड़की हो तो आपका जो रोल है सोसाइटी में या फैमिली में वो फिक्स्ड है. आप यू बिकम ए मदर, यू बिकम ए कुक, यू बिकम ए नर्स, यू बिकम ए गुड सिस्टर, यू बिकम ए गुड वाइफ. सो इतना तक ही है. सो यू कैन नॉट कम्पीट मेल. ए मेल कैन बी वट एवर ही लाइक्स, ए मेल कैन गो वेर एवर ही लाइक्स, ए मेल कैन लीव द वे ही लव्स, बट वुमेन कांट. सो आपके रोल्स स्टीरियोटाइप्ड है. सो दिस पोएम इज ऑल अबाउट अ रेबल. शी सीक्स फ्रीडम. एंड पर्टिकुलरली आप टाइटल में देखो, इंट्रोडक्शन एंड इंट्रोडक्शन. किसका इंट्रोडक्शन? खुद का इंट्रोडक्शन. उसका इंट्रोडक्शन तो है ही नहीं. एक लड़की क्या इंट्रोडक्शन दे, उसका तो कोई परिचय है नहीं आपका. उनका अपनापन, उनका परिचय आप छीन लेते हो. द सोसाइटी एक्चुअली, इवन सम पीपल आफ्टर मैरिज चेंजेस द नेम. सो सिंबॉलिकली हाउ हर आइडेंटिटी इज लॉस्ट. सो इट्स ऑल अबाउट द क्वेस्ट ऑफ आइडेंटिटी ऑफ ए वुमेन. इट्स ऑल अबाउट फ्रस्ट्रेशन, बोर्डम, डिप्राइवेशन. हाउ ए वुमेन इज डिप्राइव. कमला दास वॉज डिप्राइव इन हर लाइफ. How disappointed she was, how isolated she felt, you know, problem of belongingness. So she's searching a self-discovery. अपने आप को ढूंढ रहा है. एक लड़की खो जाता है दबाव में आके, सबके लिए सेक्रीफाइस करते करते. वो अपने आप जो है अंदर, the self gets lost. So it's all about self-discovery as well. Sexual humiliation, of course. It is all about male domination. Throughout the poem, we see how male dominates the woman for their own interest. It's also about futility of physical love. Only physical love se kisi ko satisfy nahi kar sakte ho. There should be some kind of spirituality, some kind of sensuality, which was not there in the relation of Kamala Das, maybe with the husband. Marriage without consent, you know, the women in India mostly, they are given marriage without their own consent. Hardly few women can marry a boy of their own choice. Child marriages, of course, it was very frequent in the times of Kamala Das. Even nowadays we can find it. So this poem is also a voice against such imposition in the name of marriage. So it's all about unfulfilled desires and frustrations in the life of a woman, particularly a married woman. So I said introduction searches identity, and the poem is very
honestly and openly, frankly presented before us. Some of the language may appear shocking to us, very sexual kind of words have been used here, because she talks about love and sex that she confronted in her married life. So now going to the poem and introduction. Here, I told you, she talks candidly about mostly her personal life and symbolically life of every woman in India. What is their plight? What is their plight in family and in society? She begins, "I don't know politics, but I know the names of those in power and can repeat them like days of week or names of months beginning with Nehru." She says, mostly women are not interested in politics, but they should be. Politics is the backbone of a country, because the people belonging to politics, you know, the politician, they make the rule. According to them, the society is governed, the country is governed. But the say of women is hardly there. And in the beginning three lines, she candidly says, "I know the names of the leaders and prime minister. Our first prime minister was Nehru, no doubt. But I don't know anything about the politics, anything about the diplomacy." Then how do I know this? Indirectly, she is criticizing the political structure in India in her times. Even the political structure of India is male-dominated. Who are the rulers? In her time, again, I'm telling you, mostly the male became prime minister, minister, few male people, you know, rotated among themselves. So hierarchy and male domination was very prominent in Indian politics. So these people were there. So beginning line is this, you know, the male rules the country, and some of the males repetitively, they are coming to rule the country. How can you expect the change? How can I expect a real sensibility for a female? Like, ladki ke liye kaun sochega? Agar purush hi shasak bante rahe, aur repeatedly inhi log matlab aate rahe. So, mujhe pata hai kaun kaun prime ministers bane, kaun kaun minister, kyunki gine chune kuch hi to hai, kuch male members. So, jaise ki din ke naam mujhe pata hai, week mein kitne din hai, so mangal sare, and the months January, February, isi tarah se unke naam bhi mujhe pata hai. मुझे पता है. सो इट्स अ काइंड ऑफ आयरनी शी इज यूजिंग, यू नो, टू टारगेट द मेल प्रोमिनेंस इन इंडियन पॉलिटिक्स. आई एम इंडियन, वेरी ब्राउन, बोर्न इन मलाबार. आई स्पीक थ्री लैंग्वेजेस, राइट इन टू ड्रीम इन. सो शी इज गिविंग हर इंट्रोडक्शन एज वेल. दिस इज अ पोएम इंट्रोडक्शन, एंड इन दिस फ्यू लाइन्स शी इज कैंडिडली सेइंग, नो आर्टिफिशियलिटी, नो हिपोक्रेसी. आई कन्फेस आई एम एन इंडियन एंड आई एम प्राउड ऑफ दैट. Don't remember that she is a post-colonial writer, and every post-colonial writer, you know, tried to foreground their native root or nativeness, and they were very proud of that. Unlike the colonizers, they never felt inferior of their own native identity. So वो भी मतलब proud थे कि मैं Indian हूँ, मेरा color भी brown है, देखो कोई problem नहीं है इसमें. मैं I was born in Malabar, though I grew up in Kolkata. I can speak three languages, write two, dream in one. दो लैंग्वेज में मैं लिख सकता हूँ, बोल सकता हूँ तीन लैंग्वेज में, मलयालम, इंग्लिश एंड हिंदी, तीन लैंग्वेज बोल सकता हूँ, लिख सकता हूँ दो में, मलयालम एंड इंग्लिश, एंड ड्रीम इन वन, सपना देखता हूँ एक लैंग्वेज में. सपने का लैंग्वेज तो कॉमन होता है ना सबके लिए, सपना तो सपना ही होता है, हर एक का दिल होता है, उस तरह से सपना देखते हैं, उसका लैंग्वेज हर एक का कॉमन है. मैं भी वही करता हूँ. सो ये दिस थ्री लाइन्स इज इट्स नॉट ओनली एन इंट्रोडक्शन ऑफ हर सेल्फ, आर प्राउड इंट्रोडक्शन ऑफ फॉर बीइंग एन इंडियन. इसके अलावा ये भी है कि ये बोल रहे हैं कि ये सारी चीज़ें कौन नहीं करता. एक लड़के का परिचय भी इस तरह से ही तो होता है. हाउ डू यू जज द एलिजिबिलिटी ऑफ ए मेल? वेरी प्राउड, अगर दो तीन लैंग्वेज बोल सकते हैं, मैं भी तो सकता हूँ दो तीन लैंग्वेज. मैं भी तो लड़के जैसा दो लैंग्वेज में लिख सकता हूँ, और सपने देखने का लैंग्वेज तो एक ही होता है. देन व्हाई शुड आई फील इन्फीरियर? मैं किस तरह से कम हूँ मतलब कैसे? डोंट राइट इन इंग्लिश, दे सेड इंग्लिश इज नॉट योर मदर टंग. व्हाई नॉट लीव मी अलोन, क्रिटिक्स, फ्रेंड्स, विजिटिंग कजिन्स, एवरी वन ऑफ यू.
जब बड़े होते हैं ना एक लड़की, उनको उपदेश देने वाले का कमी नहीं होता है. देर आर सो मेनी पीपल ट्राइंग टू यू नो ऑल द टाइम इम्पोज देयर ओन व्यूज ऑन दैम. अरे यार, आप अपने खुद के व्यू अगर इनके ऊपर थोपते रहोगे, ये बेचारी कब उनको फ्रीडम मिलेगा अपनापन उसके अंदर जो है उसको बाहर निकालने की. वही का एग्जाम्पल है. पीपल सजेस्टेड हार कि इंग्लिश में क्यों लिखते हो भाई, इंग्लिश तो फॉरेन लैंग्वेज है, आप कोई इंडियन लैंग्वेज चूज करो, अपने मदर लैंग्वेज में लिखो. नाउ शी इज शटिंग दोज क्रिटिक्स कि जो भी उनको इस तरह का उत्तर देते थे उनके लिए ये टारगेटेड लाइन है, लीव मी अलोन, मुझे छोड़ दो मेरे हालत में, कौन सी लैंग्वेज में लिखूं या ये मेरा खुद का डिसीजन है. क्रिटिक्स, फ्रेंड्स, विजिटिंग कजन जो भी उनको उपदेश देते थे, एवरी वन ऑफ यू, उनको मतलब वार्निंग दे रहा है. Why not let me speak in any language I like? अरे यार, मुझे जो पसंद है उसी लैंग्वेज में बोलूँ तो तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है. लैंग्वेज इज एन एक्सप्रेशन ऑफ योर ओन इनर सेंसिबिलिटी, इनर फीलिंग. सो जिस लैंग्वेज में आप सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हो उसमें आप एक्सप्रेस करोगे. अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप रहो ना उस लैंग्वेज के साथ. मुझे अगर इंग्लिश में कंफर्टेबल है तो मुझे छोड़ दो मेरे हालत में. The language I speak becomes mine, it distortions its squareness or mine alone. Language किसी का नहीं होता है. अब जब जहाँ पर जो लैंग्वेज यूज कर रहे हो टू कम्युनिकेट योर फीलिंग्स, इट बिकम्स योर लैंग्वेज. उस लैंग्वेज में अगर कोई खामियाँ भी है, कोई डिस्टोर्शन है, कोई प्रॉब्लम है, सारी चीज़ आपका बन जाता है. सो दिस इज योर लैंग्वेज. सो व्हाट आई से दिस इंग्लिश, इवन दिस English is not the British English, it is my English, what I am speaking. So what is your problem? It is half English, half Indian, funny perhaps, but it is honest. My English, जैसे कि most of the times, जैसे कि होमी के बाबा ने बोला था कि hybrid language बन जाते हैं. Colonized होने के बाद, you know, we native people, we did not forget our language. At the same time, we were learning English. So the influence of our mother language, maybe Malayalam, maybe Hindi, it remains when we speak English. जब English बोलते हैं तो उसमें थोड़ा हमारा अपना language का तो influence रहता है. तो जो भी है कोई बात नहीं, आपको समझ में आना है तो उसी language जो भी है, जो मेरा language है with my own mother tongue accent or whatever, but this is an honest language. इसमें कोई artificiality नहीं है. अगर मैं बहुत अच्छा इंग्लिश आर्टिफिशियली ऐसे घुमा फिरा के बोलूँ लेकिन उसमें बहुत आर्टिफिशियलिटी है, झूठ बोल रहा हूँ, तो किस काम का है वो लैंग्वेज. लैंग्वेज जिस तरह का हो लेकिन उसमें ऑनेस्टी होना है. जो भी लैंग्वेज मैं बोल रहा हूँ इसमें ऑनेस्टी है. आई स्पीक द ट्रूथ. इट इज एज ह्यूमन एज आई एम ह्यूमन, डोंट यू सी. आपको दिखाई नहीं दे रहा है आप मेरे लैंग्वेज पे सवाल उठा रहे हो. दिस लैंग्वेज इज वेरी ह्यूमन. ह्यूमन मीन्स we have some merit as well as demerit. So my English is also like that. Maybe there is some merit, my demerit, but it is there. It is my own identity. So I am proud of that. It voices my joys, my longings, my hopes, and it is useful to me as cowing is to crows or roaring to the lion. So I am very happy and comfortable with whatever language I am speaking. Because this is the language of my hope, this is the language of my longing. मेरे जितने चाहत है, मेरे जितने सपने हैं, सारे चीज़ें मेरी यही भाषा में मतलब कम्फर्टेबली जाता है. इट इज़ मेड फॉर ईच अदर. माई लैंग्वेज एंड माई ड्रीम्स, माई होप्स, माई लॉन्गिंग्स मेड फॉर ईच अदर मैचेस. सो इट इज़ द परफेक्ट लैंग्वेज फॉर मी. दिस लैंग्वेज इज आई कैन कंपेयर दिस लैंग्वेज विद द लैंग्वेज ऑफ द क्रॉ. क्रॉ को अगर बोलो कि आप दूसरा लैंग्वेज में बोलो, नो, इट्स नॉट पॉसिबल. वॉट एवर कॉइंग इट इज डूइंग, दिस इज इट्स नेचुरल एंड कम्फर्टेबल मीडियम फॉर हिम, फॉर इट. एंड रोरिंग ऑफ द लायंस, यू नो, दिस आर वेरी नेचुरल एक्सप्रेशंस. दिस लैंग्वेजेस ऑफ द एनिमल्स आर वेरी नेचुरल एक्सप्रेशन ऑफ देयर ओन फीलिंग. सिमिलरली माई लैंग्वेज इज ऑल्सो नेचुरल एक्सप्रेशन ऑफ माई फीलिंग. In is human speech. Moreover, my language is a human speech, unlike the animal. I speak the mind. I speak the mind, whatever coming. So in my language, my mind is there, my heart is there. Here and not there, a mind that sees and hears and is aware.
Not the deep, blind speech of trees in storm and monsoon clouds of rain and incoherent mutterings of the blazing funeral fire. My language has feeling, has meaning, has everything. It is not an artificial language without meaning, without sensibility, like the language of the storm, the language of the thundering. When thundering happens, the sound, do you find any meaning there? Do you find any meaning when the storm comes, the sound of the wind? Do you find any meaning in the funeral pyre? जब चिता जलती है उस आग में भी एक साउंड होता है, तो उसमें कोई मीनिंग है क्या? उसका मीनिंग हमें समझ में नहीं आता है. सो माई लैंग्वेज इज नॉट लाइक दैट, नॉट लाइक यू नो डीप एंड ब्लाइंड लैंग्वेज ऑफ द एग्जाम्पल्स दैट आई हैव गिवन यू. माई लैंग्वेज इज अ ह्यूमन लैंग्वेज विद मीनिंग. आई वॉज चाइल्ड एंड लेटर दे टोल्ड मी आई ग्रीव. सी इन दिस स्टैंजा व्हाट शी इज डूइंग, शी इज ट्राइंग टू से दैट हाउ शी हैज लॉस्ट हर इंट्रोडक्शन. खुद का इंट्रोडक्शन, खुद का आइडेंटिटी किस तरह से लॉस किया. बचपन से ही एक लड़की अपने इंट्रोडक्शन एस्टेब्लिश नहीं कर सकते, अपनी आइडेंटिटी एस्टेब्लिश करने नहीं सकते है, क्योंकि उनके ऊपर इम्पोजिशन शुरू हो जाते हैं, हाँ इन्वेशन शुरू हो जाते हैं. आई वॉज अ चाइल्ड एंड लेटर दे टोल्ड मी आई ग्रीव. व्हेन आई वॉज चाइल्ड आफ्टर सम डेज दे सेड अरे तू तो बड़ी हो गई. Maybe when she was 14 or 13, her physique grew, but mentally she was a child. You know, a particular age is there, until you reach that age, mentally you don't grow to be an adult. Maybe physically some people will grow early. For I became tall, my limbs swelled and one or two places sprouted here. So, in an early age I became tall, you know, my body grew. Body swelled, you know, I developed breasts and all, and I developed human hair in the private parts, and that is the reason everybody started saying are ladki to badi ho gayi. But no, I have a mind of a child, I have a heart of a child inside, but nobody can see that. Wo to koi samajh hi nahi sakta hai. When I asked for love, not knowing what else to ask for, he drew a youth of 16 into the bedroom and closed the door. When I was very child, मैं 16 years का था, and I want, मुझे पता ये भी पता नहीं था कि मुझे मांगना क्या है, पिताजी से, समाज से मुझे क्या मांगना है. मैं छोटा था, मैंने क्या मांगा? I want love, मोहब्बत, प्यार, मोहब्बत. लेकिन love, this definition of love for a woman, for a child is different. But what society and family did, they thought it other way. I wanted love, तो उन्होंने क्या किया, मेरे डबल उम्र के एक लड़के को, एक मैन को लाके मेरे पे थोप दिया, दरवाजा बंद कर दिया. This is love for you. So, for he drew a youth of 16 into the bedroom and closed the door. He did not beat me, but my sad वुमेन बॉडी फेल सो बीटन. इसका मतलब उसका शादी जब 15-16 की थी उम्र, शी वॉज मैरिड विदाउट हर कंसेंट, विदाउट नोइंग एनीथिंग, एंड ए मैन ऑफ डबल एज वॉज गिवन टू हर, एंड दैट मैन हर हजबेंड इन द नेम ऑफ लव शावर्ड ऑल सेक्स ऑन हर, एंड शी वॉज नॉट प्रिपेयर्ड मेंटली एंड फिजिकली फॉर दैट. उस तरह का सेक्सुअल एनकाउंटर्स के लिए वो प्रिपेयर्ड नहीं थे. इट वॉज अ काइंड ऑफ रेप, बट व्हाट टू से, हुम टू से, इट्स अ काइंड ऑफ मैरिटल रेप, एंड शी हैड टू फेस दिस काइंड ऑफ रेप, फिजिकल कन्फ्रंटेशन विद अ मैन ऑफ डबल एज एवरी सिंगल डे, एवरी सिंगल नाइट. द वेट ऑफ माई ब्रेस्ट एंड हुम क्रश्ड मी. सो आई वॉज being crushed, I was suffering under the weight of my breast, you know, my growing breast. A woman grows, you know, when a woman grows, growing breast matlab, it's symbolically, it's a burden of womanhood. Ek choti si ladki jab bari hote hai to uske saath hi uske upar bahut sare burden aa jate hai, society ka expectation aa jate hai, aur as if uska jo physicality hai, uska jo physical aspects hai, wo burden ban jata hai. Ek ladki jab
जब भी आफ्टर प्यूबर्टी व्हेन शी बिकम्स यंग यू नो सडनली पीपल लुक्स एट हर विद ए इविल माइंड इविल इंटेंशन सडनली पीपल स्टार्ट स्टॉन्टिंग हर सो मेरे लिए भी जब व्हेन आई ग्रू अप फिजिकली it became a burden and I was suppressed, I was targeted by the society and the family members of course. So that is the reason how I was crushed because of all my femalehood. I shrank pitifully. As a result, I started shrinking. I was just losing myself, my identity. Who am I every single day because of when I grew up. Then I wore a shirt and my brother's trousers, cut my hair short and ignored my womanhood. मैंने क्या किया? बचने के लिए सोसाइटी के नज़रिया से गंदी नज़रिया बातें फैमिली के प्रेशर या उनसे बचने के लिए कि क्या क्या मैंने I tried to hide my female root. That I am a female and my body is attractive. It is becoming a problem for me. So I tried to hide it by emulating ए मेल जेंडर मैं क्या क्या मैं एक लड़का बनने की कोशिश कर रहा था बाई वेयरिंग द शर्ट ऑफ माई ब्रादर और ट्राउजर ऑफ माई ब्रादर और कटिंग माई हेयर वेरी शॉर्ट एंड बाई इग्नोरिंग माई वुमेनलीनेस दैट आई एम ए वुमेन वाट ए वुमेन वांट्स एक लड़की किस तरह की सजने की मतलब सजना पसंद है उनको क्या कैसे कहाँ जाना पसंद है क्या करना पसंद है सारे चीज़ को दबा के मैं लड़का जैसा होने की कोशिश कर रहा था ओनली बिकॉज आई वॉज ट्राइंग टू सेव माई सेल्फ फ्रॉम द सोशल प्रेशर सोशल सप्रेशन ड्रेस इन सारीज तभी क्या हुआ वार्निंग आना शुरू हो गया फैमिली मेम्बर्स इवन द वुमेन एक वुमेन दूसरे वुमेन को भी प्रेशर क्रिएट करते हैं आप कैसे रहना है मेल के हिसाब से जिस तरह से एक मेल को पसंद है आप उसी तरह से रहो अपने हिसाब से नहीं ड्रेस इन सारीज बी गर्ल बी वाइफ दे से आई से दिस पोएम इज ऑल अबाउट स्टीरियोटाइपिंग एक लड़के के लिए ना कुछ ही गिने चुने रोल्स होते हैं कि आप क्या बन सकते हो आप साड़ी ही पहन सकते हो आप लड़की बन के रहो आप किसी का वाइफ बन के रहो डोंट ट्राई टू गो बियॉन्ड दैट तो मेरे पे ये वार्निंग आने लगी जब मैं कोशिश किया इससे बाहर निकलने की बी एम्ब्रॉयडरर बी कुक बी ए क्वारलर विद सर्जन मुझे सजेशन दिया गया कैसा बनना है टिपिकल लड़की जैसा होता है उस तरह से बनो कौन सी लड़की जो लड़की मेल को पसंद है किस तरह का एम्ब्रॉयडरी सीखो अच्छा मतलब कुक करना सीखो सर्वेन के साथ झगड़ा करते रहो ये सारी चीज़ें आप दूसरे की तरह उसी तरह से बनो आप एक्स्ट्रा बनने की क्यों कोशिश कर रहे हो सो नन ऑफ द वुमेन इवन इफ यू हैव द क्रिएटिविटी एंड यूनिकनेस इन यू बट यू कैन नॉट एक्सप्रेस दैट यू हैव टू फिट इनटू द रोल फिक्स्ड फॉर यू बाय द पैट्रियार्कल सोशल ऑर्डर बिलोंग क्राइड द कैटेगराइजर सो इस तरह के जो सोसाइटी थे प्रेशर ग्रुप थे पैट्रियार्कल प्रेशर ग्रुप दे वेयर प्रेशराइजिंग बिलोंग मतलब आप जो रोल है आपके लिए वाइफ बनो मदर बनो उसमें आप बिलोंग करो डोंट सिट ऑन द वॉल्स पीप थ्रू आवर लेस ड्रेप विंडोज व्हेन ए गर्ल इज ग्रोइंग ही वांट्स फ्रीडम सॉरी शी वांट्स फ्रीडम शी ऑल्सो विशेस टू फ्लाई टू लीव ए फ्री लाइफ लाइक ए मेल But no, imposition comes, prohibitions come. She was asked, she was warned for sitting in the wall. लड़की की तरह वॉल में मत बैठो, खिड़की से मत झांको. Be Amy, be Kamala. Amy, typical name of the girl, with the girl features, Kamala, same in India. And Madhavi Kipti, these are the typical name of the woman, which characterizes some female features. So try, don't go beyond that. Be either Amy, Kamala or Madhavi Kipti. Symbolically, ladki ho, ladki ban ke raho, aapke naam ke hisab se aap raho. It is time to choose a name, a role. Aapka time ho gaya, you are now 16 years old, 17 years old. So it is time now, select a role and name. Kaun si name? Kamala, Madhavi Kipti, isse bahar mat jao. And what role?
either be a wife or a mother like that. Don't play pretending games, you know. इससे बाहर निकलने की कोशिश मत करो, कोई गेम करने की कोशिश मत करो. Don't even try to play any games. Don't play at schizophrenia or be a nympho. You know, ये भी करने की कोशिश मत करो कि दिखाने की कोशिश मत करो आप schizophrenia को nympho हो. Schizophrenia is a mental disorder kind of who can see hallucinations. फैंटासी दिखते रहते हैं उस तरह का. ये है निम्फो, मतलब जो मतलब ऑब्सेशन है तो सेक्स लाइफ के साथ. सो आप ये सब बनने की कोशिश में, एक लड़की को शोभा नहीं देता. एक लड़का बन सकता है, लड़का कैन यू नो, आप कोई नशा कर लो या ऐसे भी अपने फैंटासी के वर्ल्ड में आप हो जाओ, आप अपने आप को सेक्सुअल लाइफ में इन्वॉल्व करो, वो मर्दांगी है सिर्फ. लेकिन नॉट फॉर वुमेन, नॉट फॉर वुमेन. सो डोंट ट्राई टू बी, डोंट क्राई एम्बरेसिंगली लाउड व्हेन जिल्टेड इन लव. इवन आपको अगर प्यार मोहब्बत में बहुत बड़ा धोखा भी हुआ, आपको किसी ने बहुत हार्ड भी किया, लेकिन जोर से मत रोना, क्योंकि लड़कियों को शोभा नहीं देता जोर जोर से रोना. सो ए वुमेन हैज़ इवन टू स्वालो हर पेन. सो ब्यूटिफुल लाइन्स, यू नो, स्वालो योर पेन इवन वेन यू आर बिट्रेड. आई मेट ए मैन, आई लव्ड हिम. Then she says that I met a man. This man, ये कोई भी हो सकता है, उसका कोई मतलब lover भी हो सकता है या husband भी हो सकता है, कि मुझे एक आदमी मिला था. Call him not by any name. उनको कोई नाम से मैं नहीं पुकारा. ये generalize कर रहा है, नाम दे दे one person हो जाता है. When you don't give any name, it is a common symbolic male. All the males are like this. या ऐसा भी हो सकता है कि अपने हस्बैंड को इंडिया में नाम से आप नहीं पुकारते हो, इसलिए उन्होंने ऐसा बोला. आई मेट ए मैन, लव्ड हिम, उनको प्यार भी किया था. कॉल हिम नॉट बाय नेम, उनका नाम से नहीं पुकारा था. ही इज एवरी मैन हु वांट्स. वो हर एक दूसरा मैन जैसा था, हर एक आदमी जैसा है वैसा ही था वो भी. हु वांट्स ए वुमन, जिसको एक लड़की पसंद है, लड़की चाहिए जिसको, लेकिन क्यों चाहिए? For sharing and caring, the romantic definition of love? No. Mostly, they need a servant, they need a sex slave. So, same kind of man I met in my life. Who wants a woman? Just as I am every woman who seeks love. Or, मैं मिला उनको, मैं क्या चाहता था? दूसरे हर एक लड़की के जैसा, we seek love. हमें मैटर नहीं चाहिए रुपया पैसा ये वो. प्योर लव, प्योर केयरिंग इफ वी गेट वी आर हैप्पी. बट हु गेट्स? इन हिम द हंग्री हेस्ट ऑफ रिवर्स. लेकिन उनमें क्या देखता? आई वॉज इन सर्च ऑफ ट्रू लव एंड सेंसिबिलिटी. बट वॉट ही वॉन्टेड, ही वॉज लाइक ए हंग्री हेस्ट रिवर. एक रिवर जो जोर से बहता रहता है, बहुत हंग्री भागते रहता है. He was hungry of sex and lust. And in me, और मेरे में क्या था? The ocean's tireless waiting. और मेरे में एक मतलब अपेक्षा, एक waiting था, like ocean. Endless waiting. For what? कि even in return of my physical exploitation, my physical love, maybe one day I will receive true love. उस तरह से wait करता रहा करता रहा, जैसे कि हर एक woman करता रहता. Who are you? I ask each and every one. The answer is, it is I. जब मैं पूछता हूँ इन लोगों को, उस तरह का मेल को, this kind of man, when I ask, who are you? Then every man proudly gives introduction. It is I. Subjective answer, I. जिसके पास पहचान होता है ना, वो वैसे बोलते हैं I. पहचान है बहुत बड़ा सा. Very proud of her name and identity. मेरे पास बहुत कुछ है मतलब. It is I, वो बोलता है, एक मेल बोलता है जब मैं पूछता हूँ. Anywhere and everywhere I see the one who calls himself I. मैं जहाँ भी जाता हूँ, किसी लड़के से, किसी भी मेल से पूछता हूँ, हर एक जवाब देता है, अपने आप को इंट्रोड्यूस कराता है कैसे? I बोल के. And this I is symbolic of the pride and male ego. In this world he is tightly packed like the sword in his shell. जैसे कि एक तलवार उसके अंदर रहता है ना, पैक के, उसके पैकिंग के अंदर जैसे कि बंद रहता है, वेरी पैक्ड. हर एक मेल उस तरह का है, अपने आप को लेकर उस तरह के मतलब वेरी स्ट्रिक्ट एंड वेरी फुल ऑफ ईगो उस तरह से जाहिर करता रहता है. वो किसी के लिए भी फ्लेक्सिबल नहीं है, किसी के लिए कंप्रोमाइज़ करने के लिए रेडी नहीं है.
एक पॉइंट भी वो हिलेंगे नहीं, जैसे कि तलवार अपने शेल्फ के अंदर रहता है उस तरह से वो भी मेल ईगो भी ऐसा है, और वो हिलेंगे नहीं, वो आगे नहीं बढ़ेंगे, आपको आगे बढ़ना है कंप्रोमाइज करने के लिए। इट इज़ आई हु ड्रिंक लॉन्ली ड्रिंक्स एट 12 एंड एवरी मैन वेरी प्राउडली सेज इट इज़ आई हु कैन ड्रिंक लॉन्ली एट 12। रात के 12 बजे भी मैं अकेला बैठकर शराब पी सकता हूँ कहीं पर भी, इन ए होटल और एनीवेयर इन स्ट्रेंज टाउन्स, कहीं पर भी। इतना फ्रीडम मेरे पास है, इतना हिम्मत मेरे पास है, इतना हैसियत मेरा है। इट इज़ आई हु लव, इट इज़ आई हु मेक लव। मेरे में ये भी हैसियत है, आई कैन लव हर एक मेल। इफ यू आर बोर्न एज ए मेल इन ए पेट्रियार्कल सोसाइटी, यू आर लकी, यू विल बी वेलकम इन रेड कार्पेट, यू विल लव फॉर एवर, हैप्पी टाइम फॉर यू फॉर एवर इफ यू आर ए मेल मेंबर इन पेट्रियार्कल सोसाइटी। यू कैन मेक लव एंड देन फील अशेम्ड। आप किसी को प्यार कर सकते हो, उसके कुछ दिन बाद आपको शर्म भी आ सकता है क्या किसके साथ क्या किया, और उसको छोड़ भी आप सकते हो बिकॉज यू आर मेल। इट इज़ आई हु लाई डाइंग विद अ रैटल इन माई शोर। लेकिन एट द सेम टाइम वो मैन मेल मेंबर बोल रहा है कि इट इज सेम आई हु ऑल्सो डाई। ऐसा नहीं कि आप लड़का हो आप मरोगे नहीं, आप भी मरोगे। डेथ इज यूनिवर्सल फॉर ऑल एंड द एंड इज इक्वल। व्हेन यू डाई आपका भी थ्रॉट में रटल होता है, यू फील सफोकेशन एंड यू डाई, यू जस्ट रिगल व्हेन यू आर डाइंग। सो हाउ यू आर डिफरेंट देन मी। सो दिस इज द आइडेंटिटी ऑफ ए मेल हु प्राउडली असर्ट्स हिज आइडेंटिटी विद ऑल दिस टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक्स। Then the poet is trying to find assert her own identity, comparing with the male. She is trying, I am a sinner. जैसे कि आप अपने बारे में बोल रहे हो, I also know, the poet Kamaladas is saying, I am a sinner. मैं पापी हूँ, पाप किया हूँ. I am a saint. At the same time, मैं साधु भी हूँ. I am also a good human being. I have both the things, good and bad, inside me, like every common man, like you, Mr. Mill. Then why you are differentiating me? Why she is accusing the patriarchal society? Why do you differentiate? Why there is gender bias then? If everything is same, I am also a sinner, I am also a saint. Bhala buraiya dono cheez mere mein bhi hai. I am the beloved and I am betrayed. आई एम ऑल्सो बिलावेड एट टाइम्स। मुझे भी कोई पसंद करता है, प्यार मोहब्बत करता है कोई, और कभी कभी मुझे भी बिट्रायल मिलता है, मुझे कोई छोड़ देता है, आई एम क्रुएली ट्रीटेड। सो वॉट इज द डिफरेंस? आई हैव नो जॉयज दैट आर नॉट योर्स। आई हैव माई जॉयज आर लाइक योर जॉयज। यू गेट जॉय इन वट एवर एलिमेंट, आई ऑल्सो गेट जॉय इन सच काइंड ऑफ एलिमेंट। जिसमें आपको खुशी मिलते है उसी उस तरह का चीज़ों मुझे भी खुशी मिलते है। नो एक्स विच आर नॉट योर्स। और आपको जिसमें दुख मिलता है, जिस चीज़ से आपको दुख मिलता है, मुझे भी उस तरह का कोई मुझे इंसल्ट कर दे कि जी उससे दुख मिलता है, तो मैं कैसे डिफरेंट हूँ आपसे? आई टू कॉल माई सेल्फ आई, दैट इज द रीजन कमलादास एट लास्ट दिस इज अ रेबल। एक विद्रोह है आखिर के एक्सप्रेशन में बोल देते हैं। दैट इज द रीजन आई टू कॉल माई सेल्फ आई। इसीलिए मैं अपने आप को आपसे अलग से नहीं देखता हूँ। आप अपने आप को आई के हिसाब से इंट्रोड्यूस करते हो। आई ऑल्सो इंट्रोड्यूस माई सेल्फ एज आई। आई हैव माई ओन आईनेस, आई हैव माई ओन आइडेंटिटी, आई हैव माई ओन इंट्रोडक्शन एंड बेटर यू रेस्पेक्ट दैट। सो दिस इज अ मैसेज Kamaladas is sending through this poem. So that's it. The poem, as I told you, it's all about the male domination. Throughout the poem, many aspects are coming to the foreground. She's trying to explain how the life of a woman like her is very, very difficult in a patriarchal society, patriarchal family. She is also autobiographically telling in her personal life, in her childhood, how what kind of suppression and exploitation she had to confront. And even after marriage, how sexually she was exploited, she was betrayed and all that. How society unko stereotype karne ki, shut karne ki koshish ki. Despite all that, she tries to assert her own identity. And we know at the end of the day,
she proved her identity, and she is so famous. When she died in 2009, by that time she was very reputed. She achieved so many awards, and the entire world knew her. And her poems, her stories, novels were well acclaimed all around. So despite being a female, despite being a woman, she can achieve anything that a male can, a male writer can. This she proved. So this poem is that kind of poem that asserts the eligibility of a woman, which is quite equal to a man. Introduction is no different than a man, and her life itself is a proof of that. So this is all about the poem. Thank you very much. We meet in the next video with the next poem. Thank you.